हेलो क्लास, वेलकम बैक टू योर मैथ्स क्लास। सो किड्स, एज यू नो वी हैव कंप्लीटेड फ्यू ऑफ द टॉपिक्स ऑफ चैप्टर 4, दैट इज HCF। वी हैव कंप्लीटेड HCF बाय डिवीजन मेथड, वी हैव कंप्लीटेड, एंड yesterday वी वर डूइंग LCM बाय द प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड, और यू कैन से कॉमन मल्टीपल, कॉमन फैक्टर मेथड। फाइन, सो टुडे व्हाट वी आर गोइंग टू डू, वी आर गोइंग टू डू HCF बाय डिवीजन मेथड, राइट। First of all, let me write the date, let me write your subject and class, and then we will be starting our session. Okay. So yesterday, while giving you the introduction about the LCM, I told you that there are several methods by which you can calculate to find out LCM. The very first one is common multiple method. Next method is, after the common multiple method, the next method is LCM by factorization or LCM by common factors. Next method is LCM by division. So we have completed two of the factors, though we will revise them today also, and then we will move ahead. Now the next, what I am going to start today, I will be starting the session with a very simple question, that is, common factor method. Now, 2 ke table mein 20, you will be getting 10 times. 2 ke table mein 10, 5 times. And 5 ke table mein 5, 1 time. Okay? Great. Now, let us find out the common factor. So, we will be writing 20 equals to, and then 40 equals to. 20 equals to 2 into 2 into 5. 2 into 2 into 5. Now, 40 equals to 2 into 2 into 2 into 5. Now, what we have to do? We have to find out the product. We have to find out the product
non-common factors. Okay. Now to find out the product of common and non-common factor, what is the first thing that we have to do? We have to find out the common factor. So here let us find out the common factor. First one is 2, then the 2, and यहाँ पे फिर 5 मिले को common है. Common means जो कि 20 का भी factor हो और 40 का भी factor हो. उसे हम क्या बोल रहे हैं? Common factor. Okay. Now let us multiply. Fine. Let us multiply. So इस group में से हमने लिया 1, उसमें से भी 1, and फिर 5, और अब multiply कर देंगे non-common factor जो कि बचा हुआ है 2. Now multiply this and let me know the answer. So 2 2 is 4, 5 4 is 20, and 20 2 is 40. Okay, 2 2 is 4, 5 4 is 20, 20 2 is 40. Now the answer for this will be LCM of LCM of 20 and 40 is 40. Fine. This is our answer for this question. So fine, note it down in your copy, and then we will be moving toward the next thing. I'll be giving you the next question. Now, next question also you have to solve like this only. Common factor method से ही आपको अगला question भी solve करना है, ठीक है? So give heading question number 2. Give heading for question number 2. Next question is the next question that I'm going to give is let us find out the LCM of 3, 4 and 6. B part is you have to find out the LCM of 3, 4, 6. Yes, this time you have to solve it for 3 digits. Come on, solve it. Thank you.
गोइंग टू फाइंड आउट द प्रोडक्ट ऑफ कॉमन एंड नॉन कॉमन फैक्टर. ठीक है, देखो तीनों नंबर को 3, 4, 6 को पहले फैक्टराइज कर लिया. अभी क्या 3 इक्वल्स टू 4 इक्वल्स टू एंड 6 इक्वल्स टू. सो 3 into 1, 4 के लिए वी कैन राइट 2 into 2 into 1 एंड अगेन 6 के लिए वी कैन राइट 2 into 3. What we have to do, we have to find out the common factor. First of all, we have to find out the common factor. Now, find out the common factor. Find out the common factor, then I'll be moving ahead. Okay. Now, common factor. So, 2 is the common factor here. Then, यहाँ पे भी 3 आया, यहाँ पे भी 3 आया. Okay? And, of course, 1. ठीक है? अच्छा, LCM में जरूरी नहीं कि वो नंबर तीनों में हो. आप पूछ सकते हो कि मैम, 3 में तो 2 नहीं था, फिर भी आपने इसे common factor लिया. देखो एलसीएम में इट इज नॉट इम्पॉर्टेंट कि वो तीनों नंबर में आए. ठीक है, क्योंकि हम लोएस्ट कॉमन मल्टीपल निकाल रहे हैं. किसी दो नंबर में भी वो आ रहा है, दो नंबर का भी वो अगर फैक्टर है तो हम उसे कंसीडर करेंगे. ओके, नाउ नेक्स्ट वन शुड बी आई एम गोइंग टू राइट प्रोडक्ट. ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ कॉमन एंड नॉन कॉमन कॉमन एंड नॉन कॉमन फैक्टर. तो इस ग्रुप में से हमने 1 ढूंढ लिया, 3 वाले ग्रुप से हमने 3 लिया, 1 वाले ग्रुप से हमने 1 लिया, और जो बचा हुआ हमारा एक जो नॉन कॉमन फैक्टर है वो इसे हमने ले लिया. एंड नाउ वी हैव टू फाइंड आउट द प्रोडक्ट. चलो भाई मल्टीप्लाई करो, फाइंड आउट द प्रोडक्ट. Okay. Let us see. So 2 3s are 6, 6 1s are 6 and 6 2s are 12. The answer for this question is 12. Now the LCM of, so we can write here in last. LCM of 3, 4 and 6 is 12. ठीक है, 3, 4, 6 एंड क्या हो गया एलसीएम 3, 4, 6 तो 12. नोट इट डाउन, देन आई विल बी मूविंग टुवर्ड द नेक्स्ट टॉपिक.
Okay, now the next is LCM by division method. Long division method से अब हम LCM करेंगे, ठीक है? चलो शुरू करते हैं। अच्छा देख, जैसे prime factorization से ये बहुत हद तक सिमिलर है, only difference is that प्राइम फैक्टराइजेशन में आप क्या करते थे, आप अलग अलग कॉलम्स बना रहे हो, बट लॉन्ग डिवीजन मेथड में आपको ऐसा नहीं करना। नाउ सपोज इफ आई हैव टू फाइंड आउट द एलसीएम ऑफ 12 एंड 15 का अगर हमें एलसीएम पता करना है, तो व्हाट आई विल डू, आई विल मेक अ स्टैंडिंग लाइन एंड आई विल मेक अ स्लीपिंग लाइन लाइक दिस, ठीक है? I'll be writing 12 here, 15 here. अभी हमने क्या करना है, वी हैव टू डिवाइड दीज टू नंबर। तो अब देखो, हमेशा प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे छोटे नंबर से, तो यहाँ पर भी हम शुरुआत करेंगे, वी विल बी स्टार्टिंग हियर विद 2 ओनली, ठीक है? 2 से शुरुआत करेंगे, अगर कोई नंबर 2 से डिवाइड नहीं होता फिर हम आगे चलेंगे, तो यहाँ पे हम 2 से ही शुरुआत करेंगे। नाउ 2 की टेबल में 12 कितने टाइम्स में आता है, 2 की टेबल में 12 आपको कितने टाइम्स में मिलेगा? सो भाई 2 के टेबल में 12 तो हमें मिल जाएगा 6 टाइम्स में। क्या 2 की टेबल में 15 आता है, डू वी गेट 15 इन 2 का टेबल? नो वी डोंट गेट, ठीक है, हमें नहीं मिलता, 2 के टेबल में 15 नहीं आता। तो अगर कोई नंबर डिवाइड नहीं होगा तो वो नंबर वी विल राइट दैट नंबर एज इट इज, वो नंबर हम क्या कर लेंगे, कॉपी डाउन कर लेंगे। नेक्स्ट, अभी भी जो 6 है, दिस 6 अभी भी ये किससे डिवाइड होगा, दिस नंबर विल गेट डिवाइडेड बाय 2, तो हम इसे 2 से ही डिवाइड करेंगे, वी विल टेक इट विद 2 ओनली। नाउ 2 के टेबल में 6 कितनी बार में, 2 के टेबल में 6 3 टाइम्स में। अभी भी क्या 15 3 से डिवाइड हो रहा है, क्या अभी भी 15 2 से डिवाइड हो रहा है, क्या 2 के टेबल में 15 आता है? नहीं आता, कितने टाइम्स लेके जाएंगे, पूरा का पूरा 15 एज इट इज उतार देंगे। नाउ हियर वी आर लेफ्ट विद 3 एंड 15। अब एक ऐसा नंबर सोचो जो कि 3 को भी डिवाइड कर दे पूरी तरह से और 15 को भी डिवाइड कर दे। नाउ यू हैव टू थिंक अबाउट अ नंबर दैट कि वो नंबर 3 को भी डिवाइड कर दे और 15 को भी। नाउ सो इन दैट कंडीशन 3 एंड 15, 3 इज द नंबर, 3 के टेबल में 1 टाइम्स में 3 आ जाता है और 5 टाइम्स में 15 आ जाता है। देखो 3 वंस आर 3, 3 फाइव्स आर 15, ठीक है? अब बचा 1 और 5, ध्यान दो यहाँ पे सारे हमने प्राइम नंबर ही लिए हैं, कहीं भी कोई भी कंपोजिट नंबर यूज नहीं करा, यू हैव टू यूज ओनली प्राइम नंबर। नाउ हियर आई एम हैविंग 5, अभी 5 किसके टेबल में आता है भाई, 5 किसके टेबल में आता है, 5 के टेबल में आता है, तो 5 से डिवाइड करेंगे, 5 के टेबल में 1 आता है, नहीं आता हम ऐसे 1 लिख देंगे, 5 के टेबल में 5 कितने टाइम्स में आता है, 1 टाइम्स में आता है, ठीक है, फाइन। नाउ ये डिवीजन हमें तब तक करते रहना है जब तक नीचे हमें 1 ना मिल जाए, जब तक नीचे हमें 1 ना मिल जाए तब तक ये डिवीजन हमें करते रहना है, फाइन। तो यहाँ पे जैसा आप देख सकते हो 5 के टेबल में 5 कट के 1 आ गया हमारे पास। नाउ व्हाट वी विल डू, अब इन फैक्टर्स को हम क्या करेंगे, वी विल मल्टीप्लाई, इन फैक्टर्स को हम क्या करेंगे, वी विल मल्टीप्लाई दीज फैक्टर्स। So we can write LCM of 12 and 15 is, LCM of 12 and 15 is 2 into 2 into 3 into 5. Now find out the product. Find out the product now. See, this is very, very easy method. Only once you will start practicing this method, there is nothing more easy than this.
नोट इट डाउन इन योर रफ कॉपी. ठीक है, नोट इट डाउन इन योर रफ कॉपी, देन आई विल बी मूविंग टुवर्ड द नेक्स्ट क्वेश्चन. Can we move towards the next topic? Next question. Chalo bhai. Let us move towards the next question. So here I am going to raise the board. Now, next question is, by division method. Yeah, find out the LCM by division method. Okay. Making a standing line, then a sleeping line, writing 18 here, writing 24 at a distance, starting with 2. अभी देखो luckily 2 की table में ये दोनों, मतलब दोनों number 2 से divisible है, 18 भी and 24 भी. So 2 की table में 18, we will be getting in 9 times. Now 2 की table में 24, we will be getting at 12 times. 12 to the 24. Now देखो 9 तो नहीं, 9 नहीं डिवाइड हो रहा है, लेकिन अभी भी जो 12 है वो 2 से डिवाइड होगा, तो हम लेके जाएंगे 2 से इसे. 9 क्या करेंगे, नहीं डिवाइड हो रहा है, एज इट इज लिख देंगे. 12 क्या करेंगे, 12 कितने बार में आता है 2 की टेबल में, 12 6 टाइम्स. अच्छा अभी बताओ आगे कैसे होगा. देखो 9 अभी भी 2 से डिवाइड नहीं हो रहा है, 6 अभी भी 2 से डिवाइड हो रहा है. ठीक है, 9 अभी भी 2 से डिवाइड नहीं हो रहा है, व्हाट वी विल डू नाउ, तो 2 से ही लेके जाएंगे 9 एज इट इज, लिख देंगे 6. नाउ गाइस टेल मी वन थिंग, अभी एक ऐसा नंबर सोचो जिसके टेबल में 9 भी आता हो 3 भी आता हो. यू हैव टू थिंक अबाउट अ नंबर जिसके टेबल में 9 और 3 दोनों आते हैं. Okay, so we will be taking it with 3. 3 के टेबल में 9 कितनी बार में, 3 के टेबल में 9 3 था, और 3 के टेबल में 3 कितनी बार में, 3 1 था. Now here we are left with 3. So 3 1 था 3. 1 था 1 था. Okay guys. Now what we will be writing here? LCM of 18 and 24 is equals to 2 into 2 into 2 into 2
3 into 3. Yes, I hope this is right. Now what you have to do guys, find out the product and that will be the LCM of 18 and 24. So find out the product. Come. Next is what? 24 threes are 72. So, note it down in your copy. Note it down. Okay. Now see what we have done here. So guys, this is it for today and now we'll meet you in the next class. Ciao, bye.